आया हूँ मैं दर पे तेरे, देख शंकरा, थोड़ी सी जगह शरण में दे दे शंकरा। तेरी शरण में आके भोलेनाथ दूर हो जाती है हर परेशानी। तूने ही लिखी है मेरी ये दास्तां, तू ही संवारेगा मेरी कहानी। यूं ना मुझको दूर कर, अब तो मुझको खुद में समा। भक्त वत्सलाय नमः।